अरे कुवैत में पहली बार बस का सफर करते हुए ये पहला ये इंसान है ना, सबसे बड़ा इंसान है। ये बड़ा तो ही है वो फर्स्ट टाइम ट्रेवलिंग करते हुए कैसा लगा। और ये गाड़ी का सबसे पीछे वाला होता है ना, ये फ्रंट ये हमारा तीन लोग जिसके कारण से हम लोग आए हैं। बहुत इनको अभी जो सुना रहे मासूम नाम है। और ये रामपाल यादव